अंकल मेरी बहन को भी खेलना है, खेलने दो ना। हम लोग खेलने नहीं देंगे, भागो यहाँ से। चलो चिंकी यहाँ से। हाँ हाँ जल्दी भागो यहाँ से। अरे चिंकी इन लकड़ी की मदद से स्लाइड गेम बनाते हैं। अरे पिंकी डंडा से मारेंगे, भागो। अरे भैया वो दीदी लोग तो डर से भाग जा रही है। अरे चिंकी उन लोग को छोड़ो, हम लोग अपना स्लाइड गेम बनाते हैं। अरे पिंकी बच गए, चलो खेलते हैं। अरे चिंकी जल्दी जल्दी मेरी मदद करो स्लाइड गेम बनाने में, देखना उसके बाद कितना सुंदर हम लोग स्लाइड गेम बनाते हैं, उसके बाद खेलेंगे। अरे बच्चों यहाँ से भागो, यहाँ पर बच्चों को खेलने का जगह नहीं है। अरे राहुल चिंता मत करो, मेरे भैया स्लाइड गेम बना रहे हैं, तुम लोग वहाँ खेल सकते हो। अरे यार वाह, ये तो आधा बनकर रेडी हो गया है, अभी इसे जल्दी से कलर कर देता हूँ। अरे यार, अरे चिंकू बाऊ। अरे मम्मी देखो, ये हमने खुद के लिए स्लाइड गेम बनाई है। अरे चिंकू ये बहुत सुंदर है। अरे दोस्तों आ जाओ खेलते हैं। अरे मम्मी बाऊ, इसमें खेलने में तो बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है।